अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल क्वारा मुंडा टी। आज एक गाड़ी आई है फोर्ड फ्यूजन 2016 मॉडल। ये देखो इसका कोड आ रहा है P06E9। तो इसके हमने फ्यूज़ भी सारे चेक कर लिए थे, बॉडी कंट्रोल के फ्यूज़ भी, बाहर वाले फ्यूज़ भी, सारा कुछ चेक कर लिया। तो इसका जो है ना हसास क्रेंक में प्रॉब्लम था, इसमें पेट्रोल भी नहीं आ रहा था। 2 सेकंड के लिए पेट्रोल आता था तो फिर जो है ना चला जाता था। ठीक है फ्रेंड्स, 2 सेकंड के लिए पेट्रोल आता था फिर चला जाता था। तो हमने पहले इसका पेट्रोल फ्यूल पंप का जो कटआउट होता है इधर पीछे राइट साइड पे, पीछे कुर्सी के साथ यहाँ पे ये डिकोर खोलनी पड़ती है, वहाँ पे होता है वो भी चेंज करके देखा, फिर भी सही नहीं था। फिर अभी हमने हसास करेंगे चेंज किया अल्हम्दुलिल्लाह। अभी पेट्रोल भी चालू हो गया है। और पहले जो है ना कोयल पे करंट पे नहीं आ रहा था, अभी कोयल पे भी सारा कुछ अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें गाड़ी अभी स्टार्ट है, ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत टाइम खाया ये गाड़ी ने। ये देखें इंजन स्टार्टर परफॉर्मेंस बस यही बता रहा है, कोई हसास करेंगे कोई चीज़ नहीं बता रहा था। तो बहुत टाइम लगा इस गाड़ी पे फॉल्ट डिग्नोस्ट करने में। जिस भाई के साथ भी ये प्रॉब्लम हो तो ये वाला तरीका इस्तेमाल करें। तो प्लीज़ मेहरबानी करके मेरा चैनल क्वारा मुंडा टी को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करें। इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में। तो फ्रेंड्स अभी एक बार फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ। आइए ये देखें, ये कुर्सी ये देखें, यहाँ से पकड़ के ऐसे कुर्सी हटाएंगे, ये यहाँ पे होता है, ये वाले डिकोर खोलेंगे ना, ये डिकोर यहाँ पे होता है कटआउट पेट्रोल का लगा हुआ, कंट्रोल मॉड्यूल, फ्यूल पंप का कंट्रोल मॉड्यूल। ठीक है जी फ्रेंड्स, हाय भाई जाहिज़ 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 هذا رقم هذا غير لي حساس جيد.